अरे पगली, इतना बच्चा अलाउ नहीं है यहाँ पे, ज्यादा से ज्यादा दो। काहे दो ही अलाउ है? हमारी मर्जी, जितना हमारा मन करेगा उतना हम पैदा करेंगे। इतना पैदा करेगी तो पूरा गौवा तू ही कब्जा कर लेगी। तो छेड़छाड़ो इंसान लोग क्या पच्चीस। करेंगे? पूरा गौवा घेरे या पूरा देशवा घेर ले, उनको क्या करना उससे? तेरा प्रधान जी से बोल के राशन कार्ड से नाम कटवाना पड़ेगा। हाँ, तो राशन कार्ड से नाम कटवाओगे तो तुम्हारा पिछवाड़ा पहले नचवा देंगे। हाँ, तुम्हारे में जो रहे तुम भी पैदा कर लो।